जी हाँ दोस्तों, क्या डर ने निगला आपको या फिर लोगों ने निगला आपको या फिर लोगों ने आपको खा लिया या फिर डर ने आपको खा लिया। आप जीवित हैं लेकिन आप लोगों से डर रहे हैं, आप डर से डर रहे हैं। तो उसका क्या निष्कर्ष निकलता है? ये दोनों चीज़ें नकारात्मक हैं। जब तक आप डर से डरेंगे, जब तक आप लोगों से डरते रहेंगे, तब तक आप आगे जीवन में नहीं बढ़ पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, लोग क्या हैं? क्यों आप लोगों से डरते हैं? कोई भी कार्य करने जाते हैं या करने से पहले उस कार्य से संबंधित जिस व्यक्ति से आप मिलने जाएंगे, जिस व्यक्ति से आप बात करने जाएंगे, तो आपके मन में सबसे पहले ये विचार आता है कि अगर मैं उस व्यक्ति से इस तरह से बात करूँगा, इस तरह से पेश आऊँगा, या फिर ऐसे कपड़े पहन के जाऊँगा, या फिर कुछ भी बात करूँगा उस व्यक्ति से, तो वह व्यक्ति मेरे बारे में क्या सोचेगा, मुझे देखेगा तो क्या सोचेगा। तो ये एक मानसिकता है। उसके सोचने समझने से कुछ नहीं होगा, उस व्यक्ति के सोचने समझने से कुछ नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक वहम है, ये एक डर है। अगर आप उस व्यक्ति से किसी कार्य हेतु किसी भी व्यक्ति के पास जाएंगे, उससे बातचीत करेंगे, तो वह व्यक्ति आपको खा नहीं जाएगा, वह व्यक्ति आपको निगल नहीं जाएगा, वह व्यक्ति आपको मार नहीं देगा। जी हाँ दोस्तों, कृपया लोगों से नहीं डरे। ये जो डर है वो आपको अपने अंदर से निकालना होगा। जी हाँ दोस्तों, कोई भी कार्य करे निडर होकर करे। जी हाँ, जितना डरेंगे उतना ज़्यादा डर आपको डराएगा, और जितना ज़्यादा आप लोगों से डरेंगे उतना ज़्यादा भय आपके मन में उत्पन्न होगा। डर क्या है? मानसिकता है। जी हाँ, डर एक मानसिकता है। और जैसे जैसे आप डरेंगे, जितना डरेंगे जितना डरेंगे जितना डरेंगे, तो डर आपको और नुकसान पहुंचाएगा। तो इसलिए अपने आप को अंदर से मजबूत करें और कोशिश करें कि डरे नहीं। जी हाँ, और लोग क्या हैं? लोग कुछ भी नहीं हैं। लोग आपकी तरह एक सामान्य इंसान हैं। जी हाँ दोस्तों, और जो भी आप बात करना जाते हैं, जो भी आप बात करना चाहते हैं, वार्तालाप करना चाहते हैं किसी भी व्यक्ति से, तो आप खुलकर बात करें। डरने की आवश्यकता नहीं है। वो आपको परेशान करने नहीं आ रहे हैं, वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। जी हाँ दोस्तों, लोगों से डरे नहीं, लोग आपकी ही तरह एक आम इंसान हैं। जी हाँ दोस्तों, अपनी जो मनोबल है उसको बढ़ा कर रखें, मजबूत करके रखें। आप खुद को अपने अंदर से मजबूत करें और डरे नहीं। डर एक मानसिकता है। जितना आप डरेंगे उतना ज़्यादा आप कमज़ोर होते जाएंगे। इसलिए जीवन में कोशिश करें कि डरे नहीं, ना लोगों से डरे ना डर से डरे। बिल्कुल निडर और बेखौफ होकर बिना किसी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाए हुए अपना कर्म करें, अपने लक्ष्य के प्रति ईमानदार रहें, और किसी भी व्यक्ति से डरने की आपको आवश्यकता नहीं है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी कार्य आप करने जाते हैं तो उस कार्य से संबंधित जो भी व्यक्ति होता है, आपको उस व्यक्ति का चित्र आपके समक्ष आता है कि अगर मैं ऐसा करूँगा तो लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे। तो ये फालतू की बातें हैं, ये सिर्फ नकारात्मक सोच है। जी हाँ दोस्तों, इस नकारात्मक सोच को अपने मन से बिल्कुल पूर्ण रूप से निकाल दें और निडर होकर अपने आप को मजबूत बनाएं और जीवन का सामना करें। जी हाँ दोस्तों, धन्यवाद। ये बहुत बड़ा गुणसूत्र था। कृपया इसको अपने जीवन में प्रयोग करें, उपयोग में लाएं, और फिर देखें कि आपके अंदर एक निडरता कैसे उभर कर आती है। जी हाँ दोस्तों, ये जीवन है। अगर आप जितना डरेंगे
में जितना डरेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, धन्यवाद।